بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان له شعر فليكرمه وعن عطاء بن يسار قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فدخل رجل سائر الرأس واللحية فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده كأنه يأمر بإصلاح شعره ولحيته فقال ثم رجع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أليس هذا خيرا من أن يأتي أحدكم وهو سائر الرأس كأنه شيطان أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان له شعر فلیکرمہ, جس کے بال ہوں تو اسے چاہیے کہ وہ ان کا اکرام کرے. سر اور سر سے متعلقہ جو چیزیں ہیں ان میں سے چند ایک کا حضرات کے سامنے بیان ہو چکا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک چیز کے بارے میں ہدایات دی ہیں, اور اسلام ایک کامل دین ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کی نقالی اور غیروں کی مشابہت اختیار کرنے سے ممانعات فرمائی. تو اسی طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سر کے بال ہیں اور جو داڑھی کے بال ہیں اور جو مونچھیں ہیں اور جسم کے باقی جو بال ہیں ان کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایات دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے کہ جس کے بال ہوں تو اسے چاہیے کہ وہ بالوں کا اکرام کرے, یعنی بالوں کی صفائی کا خیال رکھے اور ان کو تیل لگائے اور ان میں کنگھی کرے. دوسری روایت میں حضرت عطاء بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرماتے کہ ایک آدمی داخل ہوا جس کے سر کے بال بکھرے ہوئے اور پراگندہ تھے اور داڑھی کے بال بھی بکھرے ہوئے تھے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اشارہ فرمایا اپنے ہاتھ سے اور انہیں حکم دیا کہ اپنے سر کے بالوں کو اور داڑھی کے بالوں کو درست کرو. وہ آدمی گیا اور اس نے سر اور داڑھی کے بال درست کیے, اس نے کنگھی کی اور اس کے بعد پھر آیا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الیس ھذا خیرا من ان یأتی احدکم, کیا تمہاری یہ جو اب حالت ہے یہ بہتر نہیں ہے اس حال سے کہ تم میں سے کوئی آدمی آتا ہے اس حال میں کہ اس کے سر کے بال جو ہے وہ پراگندہ اور بکھرے ہوئے ہوتے ہیں, کان و شیطان, گویا کہ اس کی شکل جو ہے وہ شیطان اور جن کی سی شکل ہے. تو اس لیے فرمایا کہ اپنے بالوں کا خیال رکھو, اس میں کنگھی کر کے تیل لگا کر کے اور ان کو صحیح طریقے سے اکرام کے ساتھ رکھو. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بال مبارک تھے سر کے گنگریالے اور گھنے بال تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے سر کے بال رکھا کرتے تھے سوائے دو مواقع کے, اور بعض روایات کے مطابق چار مواقع ہیں کہ جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے بال مڑوائے ہیں. ایک صلح حدیبیہ کے موقع پر اور ایک حجۃ الوداع کے موقع پر. اس کے علاوہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بالوں کا مڑوانا جو ہے وہ ثابت نہیں. دو مواقع اور بھی بیان فرمائے ہیں, ایک عمرہ جہرانہ اور ایک عمرہ قضاء کے موقع پر. باقی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے بال جو ہے رکھے ہیں.
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बालों की तीन कैफियात रवायात में आती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बाल थे वो कानों के दरमियान तक थे। दूसरी रवायत में है कि कानों की जो लो है यहाँ तक सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के बाल थे। और तीसरी रवायत में यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक जो है वो कंधे तक पहुँचे। इससे ज़्यादा सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंधे से नीचे जो है बालों को नहीं लटकाया। ज़्यादा से ज़्यादा अगर बढ़ जाते तो कंधे तक जो है पहुँच जाते और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कटवा लेते थे। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो मौके पर बालों का मुड़ना भी साबित है, जिसका मैंने अभी अर्ज़ किया, हज्जतुल विदा और उम्रे कज़ा के मौका पर। इसलिए फरमाया कि अगर कोई सर के बाल मुड़ना चाहे तो ये भी सुन्नत है कि सर के बाल जो है मुड़ ले। और अगर कोई आदमी सर के बाल कटवाना चाहता है, तुरशवाना चाहता है कैंची के साथ या मशीन के साथ, तो उस सूरत में फिर हुक्म यह है कि वो बराबर तरीके से पूरे सर के जो बाल हैं उनको बराबर तरीके से तराशे और किसी तरफ से छोटे और किसी तरफ से बड़े न छोड़े। जिस तरह के आम तौर पर आजकल हमारे यहाँ रवाज है नौजवानों में, बच्चों में, कि आगे से बाल छोड़ देते हैं, पीछे से कटवा देते हैं, या दाएं तरफ से कटवा देते हैं, बाएं तरफ से कटवा देते हैं, चोटी छोड़ देते हैं, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। हज़रत नाफ़े फरमाते हैं, समयतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला से नकल करते हैं कि आपने फरमाया कि मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, यन्हा अनिल क़ज़ा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ज़ा से मना फरमाया। लिनाफिन मल क़ज़ा, हज़रत नाफ़े से पूछा गया कि क़ज़ा किसको कहते हैं, तो फरमाया युख़लक़ु बाज़ रअस सबी व यतरकुल बाज़, के बच्चों के सर के बाल ऐसे जो है वो बाल मुड़वा दिए जाएं और बाल को छोड़ दिया जाए। इससे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रासिरियन कद खुलिका बाज़ रअसहु व तुरिका बाज़हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्चे को देखा कि उसके सर के बाल ऐसे के बाल जो है वो कटे हुए थे और बाल ऐसे के छोड़े हुए थे। फनहाहु मन ज़ालिक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मना किया और फरमाया कि या तो सारे के सारे बाल मुड़वा दो या सारे के सारे बाल जो है वो छोड़ दो। ये हुक्म जिस तरह बच्चों के लिए, इसी तरह नौजवानों के लिए, इसी तरह बड़ों के लिए है कि अगर बाल आपने कटवाने हैं तो फिर पूरे सर के बाल जो हैं वो एक ही तरह से कटवाए जाएँ, तरशवाए जाएँ। बाल इसी का छोड़ देना, बाल इसी के काट देना जो फैशन है आजकल, इससे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। तो इसलिए इसकी इस्लाह की ज़रूरत है, अपने बच्चों को जो है इसकी तरबियत की जाए कि इस तरीके से जो है वो बाल न काटें। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने बालों का इकराम करो, बालों के अंदर जो है कंघी करो और तेल लगाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बालों को तेल लगाया करते थे और फरमाया कि इतना ज़्यादा तेल लगाते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरमियान में छोटा सा कपड़ा रखा करते थे कि तेल की तरावट की वजह से जो पगड़ी मुबारक है और टोपी है वो मुतासर ना हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इतना तेल बालों को जो है दिया करते थे। और इसी तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बालों के अंदर मांग निकाला करते थे, कंघी करके दरमियान से मांग निकालते थे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि शुरू में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बालों को यूं ही लटका हुआ छोड़ देते थे आहले किताब की नकल में, जब तक कोई वाज़ेह हुक्म नहीं आया था। और मुशरिकीन की आदत ये थी कि वो मांग निकाला करते थे सर में, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं ही छोड़ देते थे। सुम्मा फ़रक़ बादु, इसके बाद फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सर के अंदर जो है मांग निकालना शुरू कर दी। उम्मुल मोमिनीन सैयदा ताहिरा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, इज़ा फ़रक़्तु लिरसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रअसहु सदातु फ़रक़हु अन याफ़ूकी व अरसलतु नासियतहु बैन आइनै, कि मैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांग निकाला करती थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब मांग में निकालती थी तो फरमाया कि सर का जो ऊपर वाला हिस्सा है, जो तालू है, यहाँ से मैं शुरू करती थी और यहाँ से बालों को दो हिस्से में तकसीम करके दाएँ तरफ और बाएँ तरफ डाल देती थी। तो ऊपर से मांग का जो हिस्सा होता था वो तालू से शुरू करके
और फरमाया कि नाक के बिल्कुल सीध में आंखों के दोनों जो है दरमियान ऐसा है, यहाँ से जो है मांग को मैं इजाफिया करती हूँ। तो इससे मालूम हुआ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांग निकालते थे, और मांग निकालने का हुक्म जिस तरह मर्दों के लिए है इसी तरह औरतों के लिए, दोनों के लिए जो है मांग निकालनी सुन्नत है। इस हवाले से ये बात भी मालूम हो गई कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा ताहिरा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांग निकाला करती। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबक दे दिया अज़्दवाजी ज़िंदगी के लिए, मियाँ बीवी के लिए, कि मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुकात जो हैं वो किस तरह से होने चाहिए। उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक जो है खुद धोया करती थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक में कंघी करती थी। तो मालूम हुआ कि जो बीवी है उसको अपनी खावन की खिदमत करना और उसके सर में कंघी करना, ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में से, जिससे घरों के अंदर इत्तेफाक होगा, प्यार और मोहब्बत पैदा होगी। ये नहीं है कि मियाँ का मुंह जो है मशरक़ की तरफ हो, बीवी का मुंह मगरब की तरफ हो, और घरों का जो है माहौल और दोज़ख बना हुआ हो। तो इसलिए फरमाया कि घरों के अंदर प्यार और मोहब्बत होनी चाहिए, मियाँ बीवी को आपस के हुकूक़ जो हैं वो एक दूसरे के अदा करने चाहिए। और फरमाया कि कोई औरत अपने सर के बाल जो है वो न मंडवाए। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन तहलुक अल-मरअत रअसहा, कि कोई औरत जो है वो अपने सर के बाल मंडवाए। इसलिए कि औरतें अगर बाल अपने कटवाएँ या मंडवाएंगी गैरों की नकाली करते हुए, काफर औरतों को देखा देखी या मर्दों की देखा देखी, तो इसमें मर्दों के साथ जो है वो मुशाबहत पैदा होगी। और किसी औरत का मर्द के साथ मुशाबहत इख्तियार करना या किसी मर्द का औरत के साथ मुशाबहत इख्तियार करना, इसे मना किया गया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है ऐसे मर्दों और ऐसी औरतों पर। लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर-रजुल यलबिसु लिबसतल मरअ वल मरअ तलबसु लिबसतर रजुल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है ऐसे मर्दों पर जो औरतों की सी लिबास पहने, उनकी मुशाबहत इख्तियार करें, और ऐसी औरतों के ऊपर लानत फरमाई है कि जो मर्दों का सा लिबास पहने और उनकी मुशाबहत इख्तियार करें। तो इसलिए फरमाया कि औरतों के लिए बालों का कटवाना और बालों का मुड़वाना ये बिल्कुल नाजायज़ है, हराम है, और इससे जो है अपने आप को बचाएं। इसी तरीके से इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लअनल्लाहुल वासिला वल मुस्तौसिला वल वाशिमा वल मुस्तौशिमा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला लानत फरमाते हैं ऐसी औरत के ऊपर कि जो बाल जो है गूंथती है, भुनवाती है, जिसके बाल छोटे हों तो वो अपने हुस्न के इजाफे के लिए किसी और औरत के बाल ले ले, या अपने बाल जो उसके निकल रहे हैं उनको ले करके आगे उन बालों के साथ नथी कराना, उन बालों के साथ जोड़ना, ताकि हुस्न के अंदर इजाफा हो जाए। फरमाया ऐसी औरतों के ऊपर अल्लाह ने लानत फरमाई है। और फरमाया इसी तरीके से ऐसी औरतें या ऐसे मर्द कि जो अपने जिस्म को गुनवाते हैं, कि सुई के ज़रिए से जिस्म के अंदर सुराख करके सुरमा भर दें या उसके अंदर स्याही डाल दें, जिसे टैटू बनाते हैं, तो फरमाया कि इसके ऊपर भी लानत है कि कोई आदमी अपने जिस्म को गुनवाए या अपने बालों के अंदर जो है वो पेवंद लगाए। एक रवायत में हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक औरत प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बेटी की शादी है और उसके बाल बहुत छोटे हैं, तो इसलिए क्या इजाज़त है कि मैं उसके साथ और बाल लगा करके उसके बालों को बड़ा कर दूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर ही फरमाया कि लअनल्लाहुल वासिला वल मुस्तौसिला, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसी औरतों के ऊपर लानत फरमाते हैं कि जो बालों के अंदर इस तरीके से पेवन लगा करके अपने बालों को बड़ा करें। तो इसलिए फरमाया कि औरतों के लिए बालों के अंदर इस तरह पेवन लगाना ये हराम है, नाजायज़ है। इसी तरह औरतों का बालों का मंडवाना जब तक कोई शरी उज़र ना हो तो ये भी बिल्कुल मना है, नाजायज़ है। और बालों की हिफाजत करना मर्दों के लिए भी हुक्म है, औरतों के लिए भी। और उसको जो है फरमाया कि तेल लगाया जाए, और तेल लगाने की इब्तिदा मसनून तरीका ये है कि जब सर के ऊपर तेल लगाएं तो फरमाया कि जो ये भुएँ हैं
इससे तैरों तैर लगाने की इब्तिदा की जाए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाएं हाथ में तैर रखते थे और दाएं हाथ के साथ पहले इन भूम के ऊपर जो है तैर लगाते, फिर उसके बाद आँखों पर तैर लगाते, फिर जो पेशानी है इस पर तैर लगाते, फिर दाएँ ऐसे थे, फिर उसके बाद जो है बाएँ ऐसे पे तैर लगाते थे। और फरमाया कि जो आदमी इस तरीके से तैर लगाएगा कि इब्तिदा इन आबरूओं से करेगा, अगर सर का दर्द होगा तो ये दर्द जो है ये भी ख़त्म हो जाएगा। दाढ़ी के ऊपर तेल लगाना है तो फरमाया कि वो भी बाएं हाथ में तेल ले करके दाएं हाथ से लगाए। और बाद रवायत में आता है कि दाढ़ी के जो हिस्सा गर्दन के साथ मिला हुआ है उससे इब्तिदा करें। और बाद रवायत में ये है कि मसनूनी है कि दाढ़ी का जो रीस बच्चा कहलाता है ये जो हिस्सा है यहाँ से तेल लगाने की इब्तिदा करें, उसके बाद जो है दाएं हिस्से पर तेल लगाए। तो बालों की हिफाजत करना और उनको सजा करके रखना, तंगी करना, ये भी मसनून है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़ना अज़ाबन नार व क़ना अज़ाबल क़ब्र व क़ना अज़ाबल हश्र व क़ना अज़ाबल दैन व क़ना अज़ाबल मीज़ान। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ुबिका मिन अज़ाबि जहन्नम व नऊज़ुबिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व नऊज़ुबिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल व नऊज़ुबिका मिन फितनतिल महया वल ममात। اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.